जी भाईजान, होटल चेकआउट कर दिया, अभी सामान रख दिया है थोड़ा, लेकिन मैं होटल के अंदर का टूर भी दे देता हूँ आपको मैं। अभी इस वक्त मैं वेस्ट वर्जीनिया के अंदर हूँ। समरविल का एरिया है, बहुत खूबसूरत है, माउंटेन एरिया है, लेक्स है यहाँ पर। और हम लोगों ने यहाँ पर नाइट स्टे किया था क्योंकि हमारा प्लान नायग्रा फॉल का था। अभी हम नायग्रा फॉल के लिए जा रहे हैं, लेकिन उधर जाने से पहले इधर एक लेक है 5 मिनट की ड्राइव पर, जो बहुत फेमस लेक है, समरविल वेस्ट वर्जीनिया लेक, और बहुत खूबसूरत भी है। मतलब गूगल पर देखा था मैंने, अभी जाके भी देख लेते। गाड़ी में सामान लोड कर दिया है, मैं ज़रा होटल को टूर दे दूँ और फिर जाके लेक देखते हैं। खुद भी देखता हूँ, आप लोगों को भी दिखाता हूँ मैं, ठीक है गाइस। अच्छा, एक और बात, बहुत ठंडक है यहाँ पर, -6 है अभी यहाँ पर नेगेटिव में, और इस वक्त टाइम हो रहा है सुबह के 10:30 बज रहे हैं, फिर भी -6 है। और कल यहाँ पर स्नो स्टॉर्म था, और अभी भी आगे भी नायग्रा फॉल में भी स्नो। गाड़ी इधर खड़ी कर दी, ये नहीं, हाँ ये नहीं, अंदर ही है। मैं ज़रा होटल अंदर से दिखा के आ जाता हूँ, ठीक है। कैसी तबीयत है तुम्हारी अब? बेहतरीन है। गाड़ी में बैठ जाओ, ये हीटर ऑन कर लो। होटल अच्छा है बहुत ना। तो इधर अपना पूल भी है यहाँ पर, फिटनेस सेंटर भी है, पूल भी है। अभी सब जा रहे हैं तो यहाँ पर चेकआउट हो रहा है। जिम वगैरह है, पूल है, जो हमने यूज़ नहीं किया, लेकिन अच्छा होटल है। तो ये एरिया बहुत अच्छा है। इन शॉर्ट इस एरिया के अंदर सारे फेमस रेस्टोरेंट्स हैं, वॉलमार्ट भी करीब है, मतलब ये मेन सिटी है। बाकी होटल तो आपको बहुत सारे मिल जाएंगे इधर। जब भी आप कनाडा या नायग्रा फॉल या बफेलो साइड पर जाए तो इसी एरिया में रुकें, क्योंकि एरिया रीजनेबल भी अच्छा भी है। फिटनेस सेंटर है इसका, ये इस बार कोई है नहीं यहाँ पर। एवरीबडी ऑलमोस्ट चेकआउट। बस उनकी फैसिलिटी बहुत अच्छी है और बहुत क्लीन होटल है। वहाँ किधर आ गई बेटा? समरविल लेक, लेक समरविल, राइट। तो अभी लेक समरविल पहुँच गए। तो इधर हम लोग तो रास्ते में ऐसे ही रुक गए, क्योंकि हम लोग तो आगे जा रहे हैं। तो इधर अभी कोई भी नहीं है, बिकॉज इधर -6 चल रहा है टेम्परेचर। स्नो, हल्की हल्की स्नो भी जमी हुई है, देखो लीव्स में आ रही है आपको। 2 दिन पहले स्नो हुआ है यहाँ पर, और यहाँ पर बहुत एक्टिविटी होती है। वो जो कोने पर नज़र आ रहा है एज, लोग वहाँ पर जाते हैं बेसिकली। और वहाँ से जो आपको नज़र आ रहा है ना, वहाँ पर मेरी फिंगर, यहाँ पर जाके उधर से पूरा हाइकिंग करते हुए और जंप करते हैं। समर में बहुत ज़बरदस्त है। अगर आपको समर गुजारनी हो तो आप समरविल लेक वेस्ट वर्जीनिया आ जाइए। यहाँ पर केबिन्स भी है पीछे, और कायाक वगैरह, और बहुत सारी एक्टिविटीज़ है। मैंने आगे देखी है, ये देखे 2 दिन पहले जो स्नो हुई थी ना, ये देखो महा स्नो देखो, ये 2 दिन पहले हुई है ना, लोगों ने, बच्चों ने बनाया। हाँ ये ब्लैंकेट गीला हो जाएगा। इधर से और ज़्यादा क्लियर है व्यू। What is that? Mommy, I can take a body shower.
Hi Maha. Hi guys. Today we're gonna go to a park to play with the snow, and we're gonna tour Buffalo for you guys. Oh, Niagara Falls, Buffalo नहीं. Yeah, Niagara Falls. Okay, Mazu, are you excited? Mazu जवाब नहीं दे रहा. माधु को स्नोमैन बनाना है. माधु, you wanna make snowman? अभी गाड़ी में से जैकेट भी निकालने मेरा. चलो पहले अच्छे आओ. मेरा जैकेट गाड़ी में पड़ा हुआ है. देखो मेल्ट हो रही है सारी बर्फ. माधु, सनलाइट से. माधु, don't do that. Can we go there for like 5 minutes? We are going towards रखिए महा the fall. आपने चिप्स. रास्ते में ये जैकेट ले लिया था. ये मुझे लगा था कि मेरे पास जो जैकेट लाया हूँ वो इतना अच्छा नहीं है. इसके टैग अभी निकालते नहीं है. अगर समझ में आ गया तो रख लेंगे वरना वापस कर देंगे. क्योंकि 2 और जैकेट लाया हूँ उसमें ठंडक लग रही थी. ये अच्छा लग रहा है, बेहतर लग रहा है मेरे. चले महा, मास. Look at my sling. It's not hard snow. चलो आ जाओ उधर कर चलते हैं. पार्क की तरफ चलते हैं. नायग्रा फॉल स्टेट पार्क है, उसकी तरफ जा रहे हैं जहाँ से कनाडा का व्यू भी नजर आता है. आओ चलो वहाँ. Guys, it's not hard snow. It's soft, fluffy snow. See? Mommy, you're scared on camera. चले माधु, let's go. It's so fun. जीन्स गीली हो जाएंगी अगर आप स्नो में लेट होगी ना. These are not snow pants. I know. माधु आ जाओ. माधु, आपकी जीन्स गीली हो जाएंगी. कल तो जाने जैसा नहीं था. आज तो काफ़ी बेहतर हो गया है. कल तो स्नो स्टॉर्म चला हुआ था तो रूम में से बाहर निकलने जैसा नहीं था. आज काफ़ी चीज़ें बेहतर हो रही है. ये वाटरफॉल जो है उसकी पार्किंग राइट पर है मेरे. और मैड ऑफ द मिस्ट जो है वो आज बंद है बिकॉज ये थैंक्सगिविंग वीक में आया हूँ जो 19 से लेके 24 या 25 नवंबर तक होता है. और यूएसए में हॉलीडे होती है और कनाडा में इसकी हॉलीडे दिसंबर में होती है. और मेरा होटल पीछे ही है मेरे, तो हमारे लिए बहुत ही करीब था. हमें गाड़ी लाने की निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ी. हम बाय वॉक ही जा रहे हैं. तो मैं इस तरफ जा रहा हूँ टूवर्ड्स. माँ और माज भी आ रहे हैं पीछे स्लो स्लो. मुझे अभी यहाँ पर ये नज़र आया है काफ़ी डीप है बट मैं जाके दिखाता हूँ. साइट ऑफ फर्स्ट हाउस बिल्ड बाय जज पॉटर इन 1808. तो यहाँ पर लगता है पहले घर की साइट थी यहाँ पर. फिलहाल अभी कोई नज़र तो आ नहीं रहा कुछ घर यहाँ पर. तो शायद सिर्फ लैंड ही है. इट वॉज फर्स्ट हाउस जो 1808 में. मतलब इतना पुराना तो नहीं हुआ. आप स्नो देख रहे हो कितनी. ये देखो मेरे शूज़ कितने अंदर जा रहे हैं. मैं चल रहा हूँ ना. ये मेरा ये देखो कितना है. हवा बहुत तेज चल रही है. पता नहीं आपको मेरी आवाज़ आ रही है या नहीं आ रही. तो ये दिखा देता हूँ. नायग्रा फॉल का ये भी जो है 1885 में बना है. कैमरा भी पकड़ नहीं सक रहा. यहाँ पर बहुत ठंडक चल रही है. नायग्रा फॉल है. ये देखो कैसा हो रहा है.
क्लियर है या नहीं है। तो वो देखो वो कनाडा साइड में चल रही है, कनाडा साइड में बोट चल रही है, लेकिन यूएसए की साइड में उन्होंने बंद करी हुई है। चेक पोस्ट हमने से बात करी साइड में जाके बोर्डिंग करने की, तो हम जा रहे हैं चेक पोस्ट चेक करने के लिए। हमें वो जाने देते नहीं जाने देते, लेकिन बहुत ठंडक है यहाँ पर। पूरा ग्लासेस मेरा वो हो गया है, पता नहीं आप लोगों को नजर आ रहा है नहीं आ रहा। दिस इज ए वाटरफॉल। वो कनाडा साइड से वो ज़्यादा अच्छा नज़र आता है, लोग बोलते हैं, सही बोलते हैं वो, क्योंकि ये इतने करीब है ना, हमारे इतने करीब ही है, तो इतना क्लियर नज़र नहीं आ रहा। हम थोड़ा सा आगे जाके देखेंगे। यस यस यस, वो चेक करो, रेनबो भी नज़र आ रहा है। ये ऑब्जर्वेशन डेक है, इसका एडमिशन फ्री है, सुबह 10 से 4:30 बजे तक है। और ये डेक है ऑब्जर्वेशन, इसके ऊपर जाके हमें और ज़्यादा अच्छा व्यू नज़र आएगा। मेरा फ़ोन का अलार्म बजा। आ जाओ माजू, फॉलो मी। ये ऑब्जर्वेशन डेक है और ये मैट ऑफ द मिस्ट स्टोर है। जो बोट बंद है अभी से कनाडा साइड में चल रही है। रेस्टरूम वगैरह के भी अरेंजमेंट है यहाँ पर। अभी हम लोग जा रहे हैं ऊपर। आजा माजू स्लोली, लेट्स गो। आपको मेरी आवाज़ समझ में नहीं आ रही होगी क्योंकि बहुत ज़्यादा इधर विंडी है, बहुत ज़्यादा। ये चेक करो, नीचे तो जा ही नहीं सकते, इतना ठंडा गया है। स्टॉर्म वो आ गया है, ठंडा स्टॉर्म आया है। आजू आप कहाँ जाना है माँ? बेटा इससे आपका पासपोर्ट किधर है? घर पर है? हाँ होटल के रूम में है ना, लाइक क्यों नहीं हो? चलो कल चले आना कनाडा। हाँ इसके अंदर चले आओगे वापस नहीं आ सकोगे, वन वे ही है। उधर नहीं जा सकते, वो डॉग लेके भी घूम रहे हैं इमिग्रेशन वाले। चलो चलो, इनमें से कोई एक डॉक्यूमेंट चाहिए हमें ले जाने के लिए उधर। अमेरिका वालों को नहीं, अमेरिका वालों को कोई प्रॉब्लम नहीं। देखो अमेरिका है बॉर्डर, लेकिन अमेरिका का कोई नंबर नहीं। कनाडा वालों को इधर से कोई भी जा सकता है, आपके पास पासपोर्ट हो ना हो आप जा सकते हो, लेकिन आपको उधर रोक लिया जाएगा। जब उधर रोक लिया जाएगा तो आपकी उधर एंट्री नहीं होगी, और फिर जब इधर आने की कोशिश करोगे इधर भी एंट्री नहीं हो रही होगी आपकी। तो आपका भी एक ही हाल है कि समंदर में जंप मार दो, कहानी खत्म। आ जाओ भाई। But it says for 6 years and up. I'm only 10 years old, so I can go. Okay, you can go. I'm waiting for you. No, I don't want to go. चलो माँ। Stop. वाह, ओ गिर रहा है। It's all drop, almost. No, only 2 stop. Okay. ये ओल्ड फॉल स्ट्रीट यूएसए कहलाती है, और हमारे लेफ्ट पर जो है कन्वेंशन सेंटर है, जहाँ से अभी हम लोग आए। मतलब मेरे पीछे हम लोग उधर से आए, कन्वेंशन सेंटर है। ये कैसीनो है मेरे राइट पर, यहाँ पर शेरेटन है। हम कैसीनो के अंदर जाते हैं, देखते हैं कुछ है। हाँ आर्किड गेम। ओके लेट्स गो इनसाइड एंड सी हाउ इट इज। क्योंकि स्टॉर्म की वजह से जो है छोटी छोटी शॉप सारी बंद है। There's like no food. नो फूड राइट। Yeah, we're So- stranded in the middle of the I see arcade games. ओके लेट्स Oh, you casino, yeah, no problem. So good.
इज 21 years ऊपर ही अलावा एक बार कैसे रहेगा कैसे रहेगा हमारा ट्रेन हॉटन उधर है लेकिन उधर क्रिस्टन सैंडविच वगैरह है सब समझा ना उधर रेस्टोरेंट भी एक दफ़ा उधर चक्कर लगा ले फिर तक आगे कॉफ़ी पी लेंगे क्या बोलती हो इधर रेस्टोरेंट उधर इशारा लगा हुआ है रेस्टोरेंट उस तरफ है देख लेते हैं फिर इधर आ जाएंगे वो गेम नहीं है वो ये कैसीनो है और 21 years ओल्ड लिखा हुआ भी है मस्जिद एग एंड चीज croissant दे दिए हमारे लिए And I'm कितने getting दो लिए croissant. मैंने And mom is getting donuts, half dozen. ओके ओके वी विल गेट पिज़्ज़ा Mom, what donut do you want? Come, pick. यू कैन चूज द donut Come on, which donut do you want? I think I'm gonna do the tree one. मैंने मोका लिया आपको चाहिए कॉफी नहीं मेरे को नहीं चाहिए मैं लंच करूँगा फिर कॉफ़ी Me and होगा Mom want the tree one. व्हिच वन Mazda wants that. I don't want that. Mazda wants. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.